एक सुबह किसान और कबूतर एक अजीब से गांव में पहुंचे। वहां सब लोग उदास थे। किसान ने पूछा क्या हुआ, तो पता चला कि वहां कई दिनों से बारिश नहीं हुई थी। किसान ने मुस्कुराकर कबूतर से कहा, चलो बादलों को ढूंढते हैं। कबूतर उसे लेकर आसमान में ऊंचा ऊंचा उड़ने लगा और काले बादलों की तलाश करने लगा। आखिरकार उन्हें दूर पहाड़ों के पीछे बादल दिखे। किसान ने उन्हें गांव की ओर उड़ाया। कुछ देर में गांव में टिप टिप बारिश शुरू हुई। सब खुश हो गए और किसान हीरो बन गया।